के लिए निर्भया फंड बनाया जा रहा है। अध्यक्ष महोदय, मेरा मानना है कि जो सीसीटीवी जरा और लगाना चाहिए, लेकिन सीसीटीवी जो लग रहा है वो अब कई जगह ऐसा होता है कि जब उसको चेक करने की जरूरत पड़ती है तो बोलते हैं वो सीसीटीवी बंद था। सीसीटीवी में सिर्फ लोगों की का आने जाने का दिखता है, लोगों को शक्ल नहीं दिखती। तो वो सीसीटीवी जरा अच्छे क्वालिटी का लगाना चाहिए जो रात में भी चल सके। अध्यक्ष महोदय, होम डिपार्टमेंट में बोलना चाहता हूँ, अमेरिकन इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट आई थी, बीच में मैंने पढ़ा कि इलेक्शन आ रहा है, इसके मद्देनजर कुछ मुंबई, कुछ महाराष्ट्र या देश में कहीं न कहीं कम्युनल राइड कराया जा सकता है। कुछ दिनों पहले अध्यक्ष, नाला सुपारा में बहुत सारे लोग हथियारों के साथ पकड़े गए थे। डोंबिवली में जो अखबार में छपा था, बीजेपी के लीडर के घर छापा पड़ा, हथियार पकड़ा गया। अब नहीं मालूम कि वो बीजेपी के लीडर थे कि नहीं थे, लेकिन पेपर में छपा था ऐसा। अध्यक्ष महोदय, तो मेरा कहना है कि ये जो लोग हथियार के साथ पकड़े जा रहे हैं और उनका कुछ न कुछ प्लान था, तो सरकार उस मुताबिक जो जिस संगठन से ये लोग लगे हुए हैं, अगर आतंकवाद बढ़ाने वाले थे तो ऐसे संगठन पर तुरंत जो है बैन लगना चाहिए, जैसे और संगठनों में पहले लग चुका है।